नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल में। आज मैं आपको बताऊंगा खांसी की तकलीफ से कैसे निजात पाए। वर्तमान समय में प्रदूषित वातावरण और नियमित व्यायाम के अभाव का असर फेफड़ों पर भी पड़ता है। ऐसे में मौसम बेमौसम खांसी की समस्या का अक्सर सामना करना पड़ता है। खांसी या कफ को तुसिस के नाम से भी जाना जाता है। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके जरिए हमारा शरीर उन पदार्थों को बाहर निकालता है जो श्वसन या वायु मार्ग में परेशानी पैदा करते हैं। जब नाक या मुंह से हवा को फेफड़े के अंदर प्रवेश करने के लिए सांस लेते हैं तो हवा इसी वायु मार्ग से होकर फेफड़ों में जाती है। श्वसन मार्ग या वायु मार्ग से सबसे अधिक परेशानी पैदा करने वाली चीज़ें हैं धुआं, म्यूकस, परागकण, मोल्ड या धूल जैसे एलर्जन। इसके अलावा कुछ चिकित्सा संबंधी चीज़ें एवं दवाइयाँ भी वायु मार्ग में मौजूद नर्व्स के लिए परेशानी पैदा करती है और इसलिए खांसी आती हैं। खांसी कितने समय रहती है, इसके आधार पर 3 प्रकार की होती है। तेज खांसी 3 हफ्तों से भी कम समय रहती है और आमतौर पर सर्दी या अन्य संक्रमण जैसे साइनोसाइटिस या निमोनिया के कारण होती है। मामूली या कम तेज खांसी 3 से 8 सप्ताह रहती है और यह आरंभिक ठंड या श्वसन संबंधी संक्रमण को खत्म हो जाने के बाद भी बने रहती है। पुरानी खांसी 8 सप्ताह से अधिक समय तक रह सकती है। गैस्ट्रोसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज GERD साइनस संक्रमण या एलर्जी के कारण नाक में तरल निकलने या दमा। क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज COPD पल्मोनरी फाइब्रोसिस और इंटरस्टिशियल लंग डिजीज जैसी स्थिति के कारण हो सकती है। खांसी के 3 चरण हैं। सांस लेना, वोकल कॉर्ड्स बंद होने के साथ गले एवं फेफड़ों पर अधिक दबाव पड़ना। वोकल कॉर्ड्स खुलता है तो हवा की अधिक निकासी से खांसने की ध्वनि निकलती है। कफ सिरप लेने से पहले जानिए ये। भारत में सबसे अधिक बिकने वाली 5 दवाइयों में से कफ सिरप भी शामिल है। कफ सिरप का इस्तेमाल खांसी के इलाज के लिए होता है। खांसी कोई रोग नहीं है बल्कि शरीर के धूल एवं बाहरी रोगाणु को बाहर निकालने की प्रक्रिया है। खांसी शरीर की रक्षा के लिए स्वतः तैयार किया गया है यह तंत्र, और अगर हम कफ सिरप ले रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि हम प्राकृतिक प्रक्रिया में बाधा डाल रहे हैं और खुद को संक्रमण के खतरे में डाल रहे हैं। कफ एवं कोल्ड सिरप से बीमारी से निजात मिलेगी। इस भ्रांति के कारण देश में हर दिन लाखों चम्मच कफ एवं कोल्ड सिरप लोग पीते हैं, लेकिन ठंड एवं खांसी से बचने के नाम पर बेची जाने वाली दवाइयाँ फ़ायदा पहुँचाने के बजाय नुकसान करती है, क्योंकि इसके अंदर की बीमारी का इलाज नहीं होता है। बुखार और दस्त की तरह खांसी एक अंदरूनी बीमारी है और ध्यान आकर्षित करने का एक प्रारंभिक लक्षण है। किसी भी व्यक्ति के लिए कफ सिरप हानिकारक होते हैं। इसमें एक से अधिक तत्व ऐसे होते हैं जो हर किसी के लिए अच्छे नहीं होते हैं। विकसित देशों में अदालत ने कफ सिरप पर प्रतिबंध लगा दिया है। कोई भी सिरप को हमारे फेफड़ों में जाना चाहिए, लेकिन कफ सिरप आंत में जाती है। सभी कफ के सिरप में सिडेटिव होते हैं और इसलिए इसे नशे की लत लगती है। वे बच्चों को हृदय गति में भी वृद्धि करते हैं और स्वास्थ्य की दर भी कम कर देते हैं। इसे रोकने के घरेलू उपचार: 1 कटोरा गर्म पानी में ब्लैक सीड ऑयल या मेंथोल क्रिस्टल डालकर उसे भाप ले। यह किसी भी तरह की खांसी को खत्म करने का प्राकृतिक तरीका है। गर्म पानी से स्नान करने से भी मदद मिलती है। ब्रीदिंग एक्सरसाइज: धीमी और गहरी सांस लेने से भी पीड़ितों को बहुत लाभ पहुंचता है। खाने और पीने संबंधी नियम: गीली खांसी के लिए मरीज को चिकन और अंडे, लहसुन और प्याज, अदरक, काली मिर्च और हल्दी जैसे गर्म मसालों से युक्त गर्म और सूखे खाद्य पदार्थ का सेवन करना चाहिए। चावल और दूध से बने आहार लेने से बचना चाहिए। सूखी खांसी के लिए गर्म और नमक वाले खाद्य पदार्थ का सेवन करना चाहिए, जैसे मांस और पालक। इन्हें गर्म मसालों का इस्तेमाल कर स्वादिष्ट बनाया जा सकता है। आधे चम्मच शहद में नींबू की कुछ बूंदें और 1 चुटकी दालचीनी मिलाकर सिरप बना लें। इसके सेवन से खांसी में तुरंत फायदा होगा। थोड़ी थोड़ी देर पर हल्का गर्म पानी पीते रहें। सोने से पहले 1 गिलास हल्दी वाला गर्म दूध पिए। आंवले खाने से भी फायदा होता है। नींबू का रस, फ्लैक्स बीज और शहद का मिश्रण तैयार करें। इसे नियमित ले सकते हैं। और गाजर का रस पिए। गुड़, काली मिर्च और जीरे से बने पेय का सेवन करें। यह खांसी में बहुत ही फायदेमंद है। ऐसी और जानकारी पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल टिप टॉप हेल्थ फंडा पे, जहां हम हर रोज़ लाते हैं आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ और हेल्थ से रिलेटेड घरेलू नुस्खे।